तो हेलो गाइज, मैं सुजीत सिंह। तो सबसे पहले तो माँ से शुरुआत करना चाहूँगा मैं कि जो जैसा चल रहा है उसे वैसा चलने दो, कि जो जैसा चल रहा है उसे वैसा चलने दो, इस सर्द शाम में मुझे सूरज की तरह ढलने दो, कि इस सर्द शाम में मुझे सूरज की तरह ढलने दो, और ये इश्क मोहब्बत प्यार नहीं है मेरे जख्म के मरहम, मुझे तो सिर्फ मेरी माँ के गोद में पलने दो, मुझे तो सिर्फ मेरी माँ के गोद में पलने दो। तो ये है एक सुनना विवेक भाई, कि तुझे जंजीरों में जकड़ने की ज़रूरत नहीं है, कि तुझे जंजीरों में जकड़ने की ज़रूरत नहीं है, तेरे लिए तो मेरी हाथों की पकड़ बहुत है। कि तुझे जंजीरों में जकड़ने की ज़रूरत नहीं है, तेरे लिए तो मेरे हाथों की पकड़ बहुत है, और तू क्या तेरे बाप से भी नहीं डरता हूँ मैं, हम बांसुर वालों में ना अकड़ बहुत है। तो एक देखना कि ऐ खुदा मेरे कर्मों का ऐसा भी हिसाब ना करो, कि ऐ खुदा मेरे कर्मों का ऐसा भी हिसाब ना करो, कि वो आए हैं हमें सुनने इस महफिल में, ना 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 मियाँ ऐसा मजाक ना करो। एक देखना भी भाई कि वो कहती हैं कि सुजीत बड़े उदास से रहते हो, जिंदा हो मगर जिंदा लाश से रहते हो, कि सुजीत बड़े उदास से रहते हो, जिंदा हो मगर जिंदा लाश से रहते हो, मखा जनाब एक तो पहले से ही मैं शक्ल का था काला, और फिर दूसरा तेरी इस मोहब्बत ने मार डाला। तो एक छोटी सी पोइट्री है विवेक भाई, तो मैं शुरू करता हूँ कि हकीकत में तो ना सही, कि हकीकत में तो ना सही, पर सपनों में तो मेरे पास आओगी ना, मैं तुम्हारी गोद में सर रख कर सोना चाहता हूँ, तुम प्यार से मेरे बालों को सहलाओगी ना, प्यार से मेरे बालों को सहलाओगी ना, कि अपनी छोटी छोटी नादानियों से तुम मुझे सताओगी ना, कि अपनी छोटी छोटी नादानियों से तुम मुझे सताओगी ना, और जो मिल जाऊं कहीं रास्ते में ये तुम्हारे जीजू हैं, अपनी सहेलियों को बताओगी ना, अपनी सहेलियों को बताओगी ना, कि मेरी जान अगर मैं गुस्सा भी हो जाऊं तुमसे, कि मेरी जान अगर मैं गुस्सा भी हो जाऊं तुमसे, तो मुझे मनाओगी ना, और बैठा रहूं उदास किसी कमरे में मैं, तो पास आकर मुझे हंसाओगी ना, कि कोई जो गलत कह दे मुझे उससे तुम झगड़ती तो होगी ना, और जिस कदर मैं तड़पता हूँ तेरी याद में तुम भी तड़पती होगी ना, कि तुम भी तड़पती होगी ना, कि अपने छोटे छोटे ख्वाबों को तेरे साथ हकीकत के धागों में बुनना है, कि अपने छोटे छोटे ख्वाबों को तेरे साथ हकीकत के धागों में बुनना है, और अजी सुनते हो अखबार बाद में पढ़ लेना, चाय ठंडी हो जाएगी, मुझे तो तेरे मुंह से बस यही सुनना है, मुझे तो तेरे मुंह से बस यही सुनना है। तो एक विवेक भाई ये है कि कई लड़कियां होती हैं जैसे पैसे वगैरह की लालची होती हैं, तो उस पर है कि हमारे लिए तो सिर्फ गुलाब लाए थे वो, कि हमारे लिए तो सिर्फ गुलाब लाए थे वो, पर रकीब को तो वो पूरा हुस्न थमा बैठे, कि हमारे लिए तो सिर्फ गुलाब लाए थे वो, पर रकीब को तो वो पूरा हुस्न थमा बैठे, और हमसे तो बदले में सिर्फ प्यार ही मिलता उन्हें, पर वहां देखो वहां तो वो लाखों कमा बैठे। तो एक भाई एक शराब पे थी कि जो बात उसके एहसास में है वो किसी और ख्वाब में कहां, कि जो बात उसके एहसास में है वो किसी और ख्वाब में कहां, और जो नशा उसकी आंखों में है भाई वो शराब में कहाँ, भाई वो शराब में कहाँ। एक भाई देखना कि सरकारी नौकर से शादी करके जो घमंड चढ़ा है ना तुझमें, कि सरकारी नौकर से शादी करके जो घमंड चढ़ा है ना तुझमें, वो मैं तेरा सारा घमंड चूर चूर कर दूंगा, और नाम नहीं लूंगा किसी भी महफिल में तेरा, मैं तो बस इशारों में ही तुझे मशहूर कर दूंगा, मैं तो बस इशारों में ही तुझे मशहूर कर दूंगा। एक देखना भी एक भाई कि अपनी बेवफाई का तो क्यों मुझ पर इतना कहर ढा रही है, कि अपनी बेवफाई का तो क्यों मुझ पर इतना कहर ढा रही है, एक मैं हूं कि तेरी मेरी जुदाई का दर्द नहीं सहा जा रहा है मुझसे, और एक तू है कि इस बात की भी खुशी मना रही है, तू है
एक है दोस्ती के ऊपर है भाई। हर गलती पर बाप की तरह डांटते हैं कि हर गलती पर बाप की तरह डांटते हैं और फिर माँ की तरह मनाते भी हैं, तू मेरी औलाद है ये कहकर सबके सामने चिढ़ाते भी हैं कि मेरे दोस्त अगर मेरे साथ हों तो मुझे और कोई गम नहीं, कि मेरे दोस्त जो मेरे साथ हों तो मुझे और कोई गम नहीं, और ये दोस्त भी जनाब माँ बाप से कम नहीं, ये दोस्त भी जनाब माँ बाप से कम नहीं।